सर्दी खांसी को जल्दी कैसे ठीक करें। तो देखिए, सर्दी खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आप घरेलू उपाय अपना सकते हैं। जैसे सुबह में तुलसी के पत्ते का काढ़ा बना के पिए, गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारे करना चाहिए, हल्दी वाला दूध का सेवन करना चाहिए। श्वास नली के बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए आपको स्टीम या भाप लेना चाहिए। गुनगुना पानी आपको पीना चाहिए। स्मोकिंग या धूम्रपान से बचना चाहिए। आराम करना चाहिए और पर्याप्त नींद लेना चाहिए। ठंडे चीज़ों का, फ्रिज के जो आइटम्स वगैरह है, आइसक्रीम हो गया या फिर फ्रिज में जो रखा हुआ चीज़ है, ठंडे चीज़ों के सेवन से आपको बचना चाहिए। अगर आप इस ढंग से फॉलो करेंगे तो सर्दी खांसी आपको बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी।